भाई लोग मूवीज के साउंड इफेक्ट की रिकॉर्डिंग कुछ इस तरह से की जाती है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। नंबर 5, मूवीज में पटाखे के फूटने की आवाज कुछ इस तरह कार को बलून के ऊपर चला के रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 4, मूवीज में दौड़ते हुए घोड़े की आवाज कुछ इस तरह पत्थर से बनाई जाती है। नंबर 3, भाई लोग कीचड़ में चलने की आवाज को कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 2, मूवीज में उड़ते हुए एयरक्राफ्ट की आवाज कुछ इस तरह टायर और कार्डबोर्ड से निकाली जाती है। नंबर 1, भाई लोग मूवी में जब कोई बम ब्लास्ट होता है तो उसकी आवाज कुछ इस तरह बनाई जाती है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना।